हेलो, नमस्कार दोस्तों। आज हम आए हैं आप सभी से एक अनुरोध करने, देश की उन्नति और विकास के लिए। देश को कैसे आगे बढ़ाएँ, कैसे क्या करें, इसके लिए मैं एक छोटी-सी आप सभी से अपेक्षा करता हूँ कि आपसे अनुरोध करता हूँ कि आप सब सहयोग करें। उसके लिए करना क्या है, एक छोटा-सा कदम है, जिससे हमारा देश आगे से आगे बढ़ सकता है। क्या करना है सबसे पहले, हमारे देश में सबसे बड़ी जो कुरीति है, उसे ख़त्म करना है। वो क्या है, जात और पात। उसके लिए क्या करना है, आइए हम उसके लिए एक एक बात बोलते हैं। आइए हम सब जात-पात का बंधन तोड़ें, आपस में सब भाईचारा जोड़ें और देश की उन्नति और विकास में सहयोग करें। धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।